गन्ने का सारा जूस पी गया। फिर किसान का पेट नहीं भरता है। क्या कर रहा है तू? यहाँ भाग जा, यहाँ है, हट जा, परेशान मत कर, जा भाग। बेचारा कबूतर डर के मारे एक मैंगो का पेड़ लगाता है और खूब सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है तो कबूतर आम को तोड़ता है और ट्रैक्टर में भरकर ले आता है। फिर किसान मजे से कबूतर रो रहा है। लाइक सब्सक्राइब नहीं।